छछुंदर के मुंह में डुबकी लगा लेगा जब उसे पता चलेगा कि तू स्कॉलरशिप के पैसों से दारू पी के आ गया। पता है कैसे तेरे बाप ने ऊँट के मुंह से जीरा खिला के तुझे पाला है। साला जिंदगी में एक बिस्लरी की बोतल खरीद के नहीं पी उसने, और तू। खैर अभी जो 6,000 रुपए बचे हैं उसका एक काम कर, रसियन मंगा ले, मजे करेंगे मादर चौथ।